Sorry guys, I haven't made a video since last 4 days, but I was working on something and here it is. Here's the final output. Hope you will all like it. वीडियो के थंबनेल से आपको पता चल ही गया होगा आज का वीडियो किस बारे में है. And one more thing before rolling the intro part, if you haven't liked and subscribed my channel yet, then do that and don't forget to press the bell icon. Zombie apocalypse. तो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल. आज के इस वीडियो में हम पीसी बिल्ड करेंगे अंडर 1,30,000 एंड दिस इज माय फर्स्ट पीसी बिल्ड वीडियो. ओके, तो ये पीसी बिल्ड उन लोगों के लिए है जो हर एक चीज़ में अल्टीमेट परफॉर्मेंस चाहते हैं. आप इसमें स्ट्रीमिंग, एडिटिंग, गेमिंग की तो बात ही छोड़ दो. कुछ केसेस में तो आपको यहाँ पर 4K पर 60 अबव FPS मिलेगा. तो दिस इज गोना बी अल्टीमेट मशीन. और मैं आपको कुछ ऑल्टरनेटिव सजेशंस भी दूंगा, जैसे कि आप अपने बजट के मुताबिक कॉस्ट को घटा या फिर बढ़ा सकते हैं. वन मोर इम्पोर्टेंट थिंग, दिस पीसी बिलोंग्स टू माई फ्रेंड एंड इट इज़ अ सॉर्ट ऑफ यू कैन टेल दैट पीसी विल रिव्यू वीडियो. ही हेल्प मी अ लॉट टू मेक दिस वीडियो पॉसिबल एंड अगेन थैंक यू ब्रदर. और एक चीज़, उसका एक यूट्यूब चैनल भी है मार्कस जी जोन के नाम पर. तो अगर आप गेमिंग फ्रीक हो, इफ़ यू आर इंटरेस्टेड इन गेमिंग रिलेटेड कंटेंट, देन यू मस्ट चेक आउट हिज चैनल. ही डू स्ट्रीमिंग एवरी डे. चैनल लिंक विल बी इन द डिस्क्रिप्शन. तो पीसी बिल्ड में आ जाते हैं. तो यहाँ पर जो कंपोनेंट्स यूज़ हुए हैं उसके बारे में कुछ बात कर लेते हैं. तो पहले हम बात करेंगे सीपीयू की. तो यहाँ पर Ryzen 7 3800X का यूज़ हुआ है. ये जो प्रोसेसर है, क्या ही बताऊँ आपको, 8 कोर एंड 16 थ्रेड के साथ आता है. इसका जो बेस क्लॉक फ्रीक्वेंसी है वो है 3.9 GHz एंड इसको आप ओवरक्लॉक भी कर सकते हैं 4.5 GHz तक. और इसका जो TDP है वो है 105 वाट का. और इसका जो मैक्स टेम्परेचर है वो है 95 डिग्री सेल्सियस. तो आपको एक थर्ड पार्टी कूलर या फिर AIO कूलर, AIO आपको लेना ही पड़ेगा. तो मदरबोर्ड पर यहाँ पे यूज़ हुआ है B450 Aorus Elite. ये जो मदरबोर्ड है ये एक फुल साइज ATX मदरबोर्ड है. यहाँ पर आपको 4 रैम स्लॉट मिल जाते हैं, 2 PCI एक्सप्रेस स्लॉट मिल जाते हैं और 2 M.2 कनेक्टर भी मिल जाते हैं. दोनों ही PCI Gen 3 को सपोर्ट करते हैं. रही बात पोर्ट्स की, यहाँ पर आपको 4x3.1 3.1 का 4 पोर्ट्स एंड USB 2.0 का 4 पोर्ट्स विथ ऑल नेसेसरी कनेक्शन, ऑल नेसेसरी पोर्ट्स आपको मिल जाते हैं. सपोर्ट आपको मिलता है इस मदरबोर्ड पे. तो टॉकिंग अबाउट द VRM, दिस मदरबोर्ड कम्स विथ great VRM section. It can handle Ryzen 7 easily. So it is one of the best B450 motherboard available in the market. So talking about the alternative, I will recommend you to go with the new B550 chipsets motherboard. क्योंकि अगर आपका बजट उतना प्रमोट कर रहा है आपको, तो आप B550 मदरबोर्ड ही, चिपसेट वाला मदरबोर्ड ही लेना. अगर आपको नहीं कर रहा है उतना, आपका पॉकेट उतना नहीं प्रमोट कर रहा है आपको, तो आप मत लेना. आप इस मदरबोर्ड पर ही स्टिक रहना या फिर आप Tomahawk Max भी ले सकते हैं. टॉकिंग अबाउट द ग्राफिक्स कार्ड, हियर्स कम्स द बेस्ट पार्ट. यहाँ पर 2070 सुपर का यूज़ हुआ है. MSI का RTX 2070 सुपर गेमिंग एज ट्रायो का यूज़ हुआ है. दिस इज़ अ बीस्ट मैन, दिस इज़ अ बीस्ट. दिस इज़ अ बिग ब्लैक थिक कार्ड. ओप्स, ये जो कार्ड है ये 8GB GDDR6 टाइप VRAM के साथ आते हैं. इस कार्ड में आप आराम से 1440p गेमिंग कर सकते हैं. 4K पर आपको ये अबव 60 FPS दिलाएगा. क्या ही बताओ, इट इज़ द बेस्ट कार्ड. टॉकिंग अबाउट द ऑल्टरनेटिव, इफ़ यू हैव मनी देन प्लीज़ गो विद द 3070 या फिर आप 3080 के साथ भी जा सकते हैं. कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अगर आपको मार्केट में मिल गया तो. या फिर आप 2060 को कंसिडर कर सकते हैं, वो भी अच्छा ही कार्ड है, बजट में है. यू कैन गो विद दैट, नो इशूज़. ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है वहाँ पर. तो अब हम बात करेंगे CPU कूलर की. तो यहाँ पर कॉर्सर का H100i 8GB प्लेटिनम का यूज़ हुआ है. ये जो कूलर है ये 240 mm का कूलर है और ये इंश्योर करेगा कि आप अगर आपके CPU को ओवरक्लॉक भी करते हैं तो ये उसे ठंडा रखेगा, स्टेबल रखेगा टेम्परेचर को. इसका कोई अल्टरनेटिव नहीं है. मतलब आप प्रोसेसर को ओवरक्लॉक करोगे तो आपको एक AIO मैंडेटरी है भाई. और एक चीज़, अगर आप CPU को ओवरक्लॉक नहीं करते, आप उस केस में स्टॉक कूलर के साथ जा सकते हो. ठीक है. स्टोरेज में यहाँ पर यूज़ हुआ है WD की 240GB की M.2 SSD एज अ प्राइमरी स्टोरेज गेम्स एंड OS डालने के लिए.
and as a mass storage we have used here, I mean he have used here 2 TB हार्ड डिस्क, 1 TB करके WD ब्लू एज यूजुअल सबकी फेवरेट है, सबको पता है, ठीक है। रैम में यहाँ पर यूज़ हुआ है इंटेक की कटाना 8 GB की 2 मॉड्यूल 16 GB 32 MHz की, एंड इट इज़ सफिशिएंट फॉर योर ऑल काइंड ऑफ यूजर्स। एट लास्ट द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग PSU, यहाँ पर PSU में यूज़ हुआ है कॉर्सर का CP650 वाट का पावर सप्लाई, 80+ ब्रोंज सर्टिफाइड है, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और ये पावर सप्लाई अच्छे कैपेसिटर्स के साथ आता है एंड इट इज़ क्वाइट न्यू इन द मार्केट एंड इट हैज़ स्लीव केबल्स, सो इन केबल मैनेजमेंट यू विल नॉट फेस एनी प्रॉब्लम। ये सब चीज़ें जिसमें फिट होंगी, आई मीन जो कैबिनेट यहाँ पर यूज़ हुआ है वो है इंटेक की DA601 या फिर आप बोल सकते हैं डार्क एवेंजर मिड टॉर गेमिंग कैबिनेट। इस कैबिनेट में आपको मेश डिज़ाइन सामने मिल जाता है, सो एयर फ्लो का कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और रही बात फ़ैन की, आप इसमें 3 ARGB फ़ैन लगा सकते हैं, एक फ़ैन प्री इंस्टॉल्ड ही आती है, एंड 3 120 mm या फिर 2 140 mm का फ़ैन आप टॉप में लगा सकते हैं, एंड रेयर में एक 120 mm वो भी प्री इंस्टॉल्ड ही आती है। टॉकिंग अबाउट द ऑल्टरनेटिव, यू कैन ब्रिंग अप योर कॉस्ट फॉर गुड एयर फ्लो केसेस, बट इफ़ यू आर इन बजट you can stick to it or you will get many cases in budget. Talking about the PC build, this PC was built earlier before making this video, so sorry guys for that, but I have shot some videos, so hope you will all like it, so enjoy. If you really like this video, do share with your friends and make sure you have like and subscribe my channel and make sure you have pressed the bell icon, and please do check Marcus Z-Zone channel cause he make awesome content and he do streaming every day, so don't forget to subscribe him.